अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, रमज़ान गॉड्स फार्म। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो है रमेश भाई का। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की फ़ीमेल है। ये फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। ये मुंबई में है। आप रमेश भाई के फार्म पे जाके देख सकते हो। और ये 4 महीनों की लोडेड है। ये फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। जिस किसी भाई को भी लेने में इंटरेस्ट हो तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर कॉलिंग करें। और भी आपको कुछ बच्चे चाहिए तो रमेश भाई से आप संपर्क करें। रमेश भाई के नंबर मैंने स्क्रीन पे दे रखे हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।